कड़क तू, गरज तू, बरस तू, धूप में छाँव किए। अनिल कुल ब्लॉग गाइस, जैसा कि गर्मी बहुत ज़्यादा ही है, बहुत धूप है, तो थोड़ा सा पक्षियों के लिए थोड़ा सा पानी चल रहा हूँ डालने। ऐसे तो मैं डालता ही रहता हूँ। अच्छा, डालता रहता हूँ। डालते हैं पानी हम। तो गाइस, जैसा कि ये दाना के लिए है, ये दाना के लिए है इधर, ये पानी के लिए है और ये भी पानी के लिए है। अच्छा, हमको सिखा रिया है। गाइस, गर्मी इतना ज़्यादा है, इतना धूप है, ना? धूप बहुत ज़्यादा ही है, बहुत गर्मी है, देख सकते हैं। आप देख सकते हैं, इसमें चावल पहले से पड़ा हुआ था, बिल्कुल ख़त्म हो गया। हमें लग रहा है कि डाले हुए 4 दिन से ज़्यादा हो गया। 4 दिन आज 4 दिन हो गया, हमें लग रहा है सोमवार को ये सब खत्म हो गया। ही है, बस आप लोग से भी रिक्वेस्ट है कि